दोस्तों, खांसी, जुकाम और नाक बंद की समस्या से परेशान हैं? तो आपके लिए है मैकबरी कॉफ सिरप। इसमें है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन जो खांसी रोके, एम्ब्रोक्सोल जो बलगम ढीला करे, क्लोरफेनिरामिन जो एलर्जी कम करे और फिनाइलेफ्राइन जो नाक की जकड़न खोले। यानी एक ही सिरप में कॉफ रिलीफ, नेजल डिकॉन्जेस्टेंट और एंटी एलर्जिक का फॉर्मूला। और हाँ, ये आता है शुगर फ्री। दोस्तों, अगर जानकारी काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।